अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, बर्ड्स चैनल को आप इस वक्त देख रहे हैं। व्यूअर्स, ब्रीडिंग सीज़न ऑन है। अब जो है ना, डोलियाँ और ब्रीडिंग बॉक्स वगैरह लगा दें ताकि आपके पैरट्स इनमें ब्रीड कर सकें। ये इन्होंने एग्स दे लिए हैं और कुछ जो है उनके पेयर बन गए हैं और वो जल्द इंशाल्लाह एग्स दे देंगे। इधर भी 2 पेयर्स ने एग दिए हुए हैं, इसमें एक ही है और उसने भी बच्चे निकाल लिए हैं अभी।